माशाल्लाह जी, आज भाइयों वास्ते दा मक्खी चीनी पट्ठा लेके आया, बहुत ही कमाल दिया माशाल्लाह जनाब। बिच कोई दुनिया ते कुछ खीरियां पट्ठा जनाब। पहले नंबर ते पट चेक करो जनाब, दो दांदे माशाल्लाह। सफेद मक्खी चीनी बहुत ही कमाल दी जनाब, प्योर एक नंबर क्वालिटी दी पट्ठा चेक कराने भाइयों एक एक करके चेक करे ना। और उस तो बाद जनाब रेट भी दसना। A1 पट्ठा A+ क्वालिटी दी माशाल्लाह। ये जनाब पहले नंबर ते चेक करो, सफेद मक्खी चीनी बहुत कमाल दी। और दूसरे नंबर वाली चेक करो जनाब, लवण देवण नसीब की गल है माशाल्लाह। प्योर चीज़ा चेक करे जी सामसो। और 40-40 42-42 इंच वाली बकरियां बन सन वड़िया माशाल्लाह, कमाल दियाँ। चेक करो पाठ माशाल्लाह, दिल वेख तो जनाब खुश हो जाता। डबल हड्डी दी माशाल्लाह, डबल फ्रेम दी, चिट्टे ताल दी, सफेद मक्खी चीनी, शौक वाली पाठ है जनाब। दूसरे नंबर जनाब माशाल्लाह आ गई जी। तीसरे नंबर चेक करो, बरीकियां चेक करो पट्ठा दियाँ माशाल्लाह। शौक चेक कराना भाई, शौक और कीमत बिल्कुल जायज़ से मुनासिब। अजमल गोट फार्म हासिलपुर, तहसील हासिलपुर, जिला बहावलपुर जनाब, हेड इस्लाम से मौजूद खलोती हैं। चेक करो मेरा भाई, कमाल दी चीज़ जनाब, कमाल दी माशाल्लाह। 4 नंबर चेक करो, लाल मक्खी चीनी जनाब पट माशाल्लाह। इन्हें पट्टे सिर्फ 4 महीने मेहनत होती, अल्लाह तो कहना बकरियां बन सन, दिल खुश कर दे सन, वड्डियां बकरियां बन सन शौक वालियां। हकीकत फार्म से जाओ तो इस तरह की चीज़ों लोग बड़े रेट मांग लेंगे हैं। चेक करो मेरा भाई, इनू कहते हैं A+ क्वालिटी की माशाल्लाह चीज़, A+। सफेद मक्खी चीनी जनाब, लंबाई कलर क्वालिटी वाली चीज़ है माशाल्लाह। हकीकत फार्म से खलोंदी थोड़े को 2 लाख भी रेट मंगते ना, तुम कहते 2 लाख भी मुनासिब है। जिस तरह माशाल्लाह पार्ट के पॉइंट है ना, तकरीबन हर पॉइंट है पूरी है। जो पॉइंट चेक करो, चिट्टी अख, झालर चंगी, काना के लापर चंगे, और लंबाई बरीकी बड़ी कमाल की पट्ठ दी माशाल्लाह, कमाल चीज़ है माशाल्लाह, कमाल। ए चेक करो माशाल्लाह माशाल्लाह। अजमल भाई आज तो जनाब तुम मोती दिखा रहे, मोती हीरे। हकीकत है नस्ली पट्ठा शौक वालियाँ, अल्लाह तो कहना लाड फिर सी लोग आख से यार केड़े इलाके लैके आए ने माशाल्लाह। कमाल दी तोते नक, बरीकी बड़ी पाठ दी, शौक वाली पाठ है जनाब, शौक वाली नस्ली A1 माशाल्लाह चीज़ माशाल्लाह माशाल्लाह। लंबाइयाँ चेक करो तो नक तो नकौड़ा चेक करो मेरा भाई, नस्ल चेक करो। ये एवं तरीफा भाई नहीं तुम करके दिखा दे कर रही है, बाकी नस्ल की चीज़ है जनाब, नस्ल है नस्ल माशाल्लाह। हकीकत है लाइव एक सौ थोड़ा दिल खुश हो जासी कि माशाल्लाह किस तरह चीज़ें लंबाई। और तोते नक पट्ठा, तोते नक हिके फार्म के पट्टे ने घरों लैके आए हैं कि हालांकि मंडियां जाओ 90-90 लाख लाख जनाब इस तरह की पट्ठा का रेट मंगते हैं। बाकी बिल्कुल जो मुनासिब भाई तुम कीमत कर सी माशाल्लाह। चेक कर पाठ चेक कर मेरा भाई, डबल फ्रेम दी जनाब, डबल हड्डी जै माँ का चंगा दुध पीता होया जनाब। तकरीबन पट्ठा खीरिया ने माशाल्लाह 9-9 10 महीना दियाँ, एक सिर्फ क्रॉस होने के काबिल हैं माशाल्लाह। चेक करो जनाब, अजमल गोट फार्म दी जनाब बिल्कुल मुनासिब और जायज़ ऑफर तो ला के चेक करा रही हैं जी। ये 9वें नंबर से आ गए और 10वें नंबर से पट्ठ आ गई है। 10 कट्ठियां ले सो जनाब, एक कीमत लभ से तो अगर अलग ले सो 2-4 हज़ार 5 हज़ार का फर्क है जनाब, कोई ज़्यादा कोई घट। 45-45 हज़ार जनाब पट्ठा ला गए सन, 45-45 हज़ार 0308 61 71 529।